www.attableek.com, the reviver of Iman. جس نعمت سے نوازا ہے وہ نعمت ہے اس کی زندگی, اس کی عمر, اور اس عمر میں بھی سب سے زیادہ قیمتی عمر جس عمر کے صدقے طفیل دنیا کی ساری چیزوں کو عمر ملی ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر ہے. اسی لیے قرآن کریم نے حضور کی عمر کی 14ویں پارے میں قسم کھائی ہے. حضور کی عمر کتنی قیمتی ہوگی اس کا اندازہ لگاؤ کہ حضور کی عمر کی قسم کھائی یہ فرما کر کہ تاللہ, اور اس سے پہلے آیا لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون, تیری عمر کی قسم اے نبی, یہ دنیا کے لوگ اپنے نشے میں بھٹک رہے ہیں. انسان قسم کھاتا ہے اسی چیز کی جو بہت زیادہ قیمتی ہو, دو چار روپے کی یا گھٹیا قسم کی چیزوں کی یا دور کے رشتے کی انسان قسم نہیں کھاتا. انسان قسم کھاتا ہے بڑی چیزوں کی, اور قسم کے بعد میں ہی قرآن کریم کہتا ہے وَلَا تَجْعَلُ اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتُقْسِطُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ. قسم پر سے بات یاد آ رہی, بہت سے لوگ نیکیاں نہ کرنے کی کبھی کبھی آویش میں آ کر, جوش میں آ کر, ایموشنلی ہو کر قسم کھا لیتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں تجھ سے بات نہیں کروں گا, یا اللہ کی قسم میں تیرے ساتھ اب ویوہار نہیں رکھوں گا, اللہ کی قسم میں تیرے جنازے پر نہیں آؤں گا. اس طرح کی قسمیں مرد تو کم کھاتے ہیں لیکن عورتیں زیادہ کھا لیتی ہیں. ایسی قسمیں کھانے کا حکم کیا ہے؟ قسم کی شریعت میں تین قسمیں ہیں. یہ مسئلہ ہر ایک کو معلوم ہونا چاہیے کہ قسم کی شریعت میں تین قسمیں ہیں. ایک قسم تو یمین لغو کہا جاتا ہے, یعنی فضول قسم, بطور تکیہ کلام کے جو قسم کھائی جاتی ہے, جس کو کہتے ہیں عادت کے طور پر کھائی جانے والی قسم, جس میں نہ تو قسم کی نیت ہوتی ہے نہ ہی قسم کا ارادہ ہوتا ہے, اور نہ انسان اپنے اختیار سے وہ قسم کھاتا ہے, اس کی زبان سے وہ قسم نکل جاتی ہے. جیسے کچھ بچوں میں عادت ہوتی ہے کہ اماں کی قسم, اللہ کی قسم, قرآن کی قسم, عادت پڑ جاتی ہے. ایسی قسم کا نہ تو کفارہ دینا پڑتا ہے, اور ایسی قسم پر نہ ہی شریعت میں کسی بھی قسم کی سزا ہے. دونوں میں سے کوئی بات نہیں, نہ آخرت میں کوئی عذاب ہوگا اور نہ ایسی قسم کا کوئی کفارہ دینا پڑے گا. کیوں؟ انما الاعمال بالنیات, یہ شریعت کا قاعدہ ہے, نیت پر اعمال کا دار و مدار ہے. جب انسان قسم کھاتے وقت قسم کی نیت ہی نہیں کرتا, قسم کا ارادہ ہی نہیں کرتا, بلکہ اس کی زبان سے لغو طور پر, فضول طور پر, تکیہ کلام کے طور پر, عادت کے طور پر, میں نے چار چار لفظ بولے سب کا معنی ایک ہے, لیکن جو فضول نہ سمجھ سکے وہ تکیہ کلام سمجھے, جو لغو نہ سمجھے وہ عادت کے طور پر سمجھے, جو آپ کو مطلب نکالنا ہو. مطلب ایسی قسم کھانا مکروہ تو ہے, مکروہ ہے, اس سے کوئی انکار نہیں, اچھا نہیں ہے کہ قسم کی عادت نہیں رکھنی چاہیے, لیکن اگر ایسی قسم کھا لی گئی
तो उस पर न कोई सजा है और न कोई कफारा है। ये एक किस्म हो गई कसम की। दूसरी किस्म कसम की ये है कि आदमी गुजरे हुए जमाने में कोई बात हुई है और उसको मालूम है कि ये बात ऐसी नहीं हुई है, वो जानता है कि मैं झूठी कसम खा रहा हूं, मसला ऐसा नहीं है, लेकिन अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए वो कसम खा रहा है। इसको यमीन गमूस कहते हैं शरीयत की इस्तिलाह में, यमीन गमूस झूठी कसम। हदीसों में आता है कयामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि आदमी झूठी कसम खाएगा। और कल ही हमारे पास बुखारी शरीफ में एक रिवायत आई, अजीब हुजूर फरमा कर गए जो हमारी नजरों के सामने है कि बहुत से लोग सामने चलकर गवाह बनने का शौक रखेंगे कि इस मैटर की गवाही मैं देता हूं, जबकि उनको कोई गवाह बनाना नहीं चाहेगा, जबकि कोई उनसे गवाही तलब नहीं करेगा। हदीस के अल्फाज है वयशहदून वला युस्तशहदून, खुद ही गवाही देंगे। और बुखारी शरीफ में एक हदीस तो यहां तक आएगी कि कयामत की निशानियों में से एक निशानी यह है कि आदमी झूठ का साथ देने के लिए आगे बढ़ बढ़कर दौड़ दौड़ कर वाला बनने के लिए और हक की मुखालफत के लिए गवाहियां देगा और मैटर को मजबूत करेगा। हुजूर ने फरमाया ऐसे लोगों पर खुदा की लानत है। इसको यमीन गमूस कहा जाता है, झूठी गवाही देना, झूठी कसम खाना। ऐसी झूठी कसम पर जो गुजरे हुए जमाने की है उसके बारे में हमारे हनफिया के यहां यह है कफारा तो नहीं देना पड़ता लेकिन झूठ बोलने का गुनाह होता है। अभी कफारा किस पर देना है वो मैं आगे बयान कर रहा हूं, लेकिन ये बात मैं कहना कुछ और चाह रहा था और माशाल्लाह बात अच्छी निकल गई कसम के बारे में। पहली कसम मैंने बयान की, याद रखो, सभी भाइयों को याद रखना चाहिए, इसलिए कि कसमें मैं भी खाता हूं आप भी खाते हैं। कसम का हुक्म क्या है वो समझा रहा हूं। अगर बगैर इरादे के कसम खा ली, जबान से भर भर निकल गई तो मैंने समझाया उस पर कोई गुनाह भी नहीं, कोई कफारा भी नहीं। दूसरी किस्म कसम की गुजरे हुए जमाने में, ये पर्टिकुलर बात याद रखना, भूतकाल में कोई बात नहीं हुई है और कसम खाई के हुई है, या कोई बात हुई है और कसम खाई के नहीं हुई है, ऐसी यमीन को यमीन गमूस कहते हैं। ऐसे लोगों को झूठ बोलने का गुनाह होगा, कफारा नहीं देना पड़ेगा। इसी हुक्म में है झूठा एफिडेविट करवाना। आजकल बहुत चल रहा है कि हम लोग कोर्ट में, कचहरियों में, ऑफिसों में एफिडेविट करते हैं, वकील को कुछ पैसे देकर या स्टैम्प पेपर, ड्यूटी पेपर लेकर कोई दो लोगों को गवाह बना लेते हैं। अगर सच्ची एफिडेविट की है, मिसाल के तौर पर मैं कसम के अल्फाज इस्तेमाल करके ये लिखता हूँ कि मैं फुलां का बेटा हूँ, मेरी जाति ये है, मेरी कास्ट ये है और मेरा आधार कार्ड मैंने सही बनाया है, ये है सच्ची कसम। लेकिन अगर कोई आदमी है पटेल बिरादरी का, कोई आदमी है पठान बिरादरी का, कोई आदमी है सैयद बिरादरी का, कोई आदमी है बड़ी बिरादरी का, मगर गवर्नमेंट के बेनिफिट्स हासिल करने के लिए वो अपने आप को लोअर कास्ट का बता रहा है और उसके लिए वो नकली आधार कार्ड बनवाता है, वो एफिडेविट करता है, पासपोर्ट जला डालता है, जन्म दाखला जला डालता है, और ऐसे लोगों को ऐसी कसमें खाने के बाद जो कुछ डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं और उन डॉक्यूमेंट्स पर वो जो जो बेनिफिट्स हासिल करते हैं उसका खाना और ब्याज का खाना दोनों में कोई फर्क www.attableague.com मसला है। हमको तो मसला बताना पड़ेगा कि मैंने भी अगर झूठा एफिडेविट कर लिया, और आपको मालूम है हर एफिडेविट में धर्म की सौगंध ली जाती है, मजहब की कसम ली जाती है। हमारा मजहब मेरे भाइयों
इतना सस्ता हो गया, इतना हल्का फुल्का मजहब हो गया कि हम लोग यहाँ तक कि आपने देखा होगा कि वड़ा प्रधान हो, राष्ट्रपति हो या सुप्रीम कोर्ट का जज हो, जब उसकी भी शपथ विधि होती है तो उसके पास गॉड की और वो जिस मजहब का भी मानने वाला हो उस मजहब की मुकद्दस किताब की कसम लेकर, पता चला कसम बहुत बड़ी चीज है। इसीलिए मैं फिर से आपको कह रहा हूँ, बड़ी से बड़ी कुर्सी पर बैठने वाले के पास उसका नाम ही है शपथ विधि समारंभ, कि भाई कसम लेने का एक मुनासबत और एक जलसा। पता चला कसम बहुत बड़ी चीज है। लिहाजा हमने तो सहाबे किराम में देखा कि कुछ लोग उनके पास कसम मांगते थे कि तुमने ऐसा नहीं बोला, कसम खाओ। उन्होंने वाकईतन नहीं बोला होता था, लेकिन कहते थे खुदा का नाम इतना सस्ता नहीं है कि दुनिया की गरज और दुनिया के मकसद के लिए हम अल्लाह के नाम का नीलाम करें। और आजकल तो और चला है, लोग कहते हैं कुरान पकड़कर, मेरे भाइयों अगर हम झूठे हैं और कुरान पकड़कर कसम खा रहे हैं तो फिर कुरान के एक एक हर्फ को कयामत के दिन हमें जवाब देना पड़ेगा। इसलिए कसम खाने में बहुत ज्यादा एहतियात करना चाहिए। तीसरी किस्म की कसम है जिसको यमीन मुनाकिदा कहते हैं, कुछ लोगों को याद रखना बड़ा आसान रहेगा। पहली यमीन लघु थी, लघु यानी बेकार। दूसरी यमीन गमूस है जिसको मैंने समझाया। तीसरी कसम जो बहुत ज्यादा पाई जाती है वो ये कि आइंदा जमाने में किसी बात के करने की कसम खाना और फिर वो बात न करना, कोई काम करने की कसम खाना और वो काम न करना, या किसी काम के न करने की कसम खाना और वो काम कर लेना, जिसको कहते हैं कसम तोड़ देना। अगर ऐसी कसम खाई है कोई गुनाह नहीं है, अगर वो नेकी का काम न करने की कसम न खाई हो तो। ये बात आखिरी बात जो है वो बराबर समझो। अगर मैंने कसम खा ली कि मैं कसम खुदा की तुम्हारे साथ बात नहीं करूंगा, तो इसकी दो किस्में हैं, शरीयत को क्लियर समझो। अगर मैंने तुम्हारे साथ बात न करने की कसम किसी शरीयत के मकसद के खातिर खाई है कि तुम शरीयत पर अमल नहीं कर रहे हो, तुम लोगों को नुकसान पहुंचा रहे हो, तुम लोगों की इज्जतों के साथ खेलते हो और तुमने गलत गलत बिदअतें ईजाद की है, अकीदे गलत गलत फैला रहे हो और मैंने तुम्हारे साथ बात न करने की कसम खा ली, तो कोई गुनाह नहीं है। इसलिए कि हर आदमी के साथ बात करना भी सवाब की बात नहीं है, कुछ लोगों के मुंह न लगना सवाब की बात है। शरीयत इतनी सस्ती नहीं है कि चलते फिरते सबको माफ कर दो, चलते फिरते सबके साथ बात कर लो, चलते फिरते किसी को भी बख्श दो। नहीं, एक सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने बेटे को एक नसीहत कर रहे थे, हदीस शरीफ सुना रहे थे, उनके बेटे ने आर्ग्यूमेंट किया, वो सहाबी ने कसम खा ली कि मैं कयामत तक तेरे साथ बात नहीं करूंगा, कयामत तक बात नहीं करूंगा। हुजूर तक ये बात पहुंची लेकिन हुजूर ने उस पर कोई नकीर नहीं फरमाई। इसीलिए अरबी में एक नसीहत है जो मुहद्दिसीन ने लिखी, रुब हजरिन जमीलिन खैरुन मिन मुखालतिन मुदियतिन, ये बहुत सी मर्तबा कुछ लोगों से अच्छे अंदाज में ताल्लुक तोड़ देना, बातचीत न करना, ये बेहतर होता है ऐसा मिक्सिंग करने से और ऐसा मिलने से जिससे दीन और दुनिया का नुकसान होता हो। आदमी की इज्जत ये उसके नजदीक प्यारी होनी चाहिए, आदमी का माल उसके नजदीक कीमती होना चाहिए, आदमी की जान ये उसके नजदीक कीमती होनी चाहिए। कितनी कीमती सुनाऊं हदीस के हवाले से, हदीस में फरमाया अगर मैं मेरी इज्जत की हिफाजत करते करते मार दिया गया तो मैं शहीद कहलाऊंगा, अगर मेरे जान की हिफाजत करते करते मार दिया गया तो मैं शहीद कहलाऊंगा, अगर मैं मेरे माल की हिफाजत करते करते मर गया तो मैं शहीद। यही तो फर्क है इस्लाम में और क्रिश्चियनिटी में। ईसाई मजहब में ऐसा है कि अगर कोई आपको यहाँ एक तमाचा मारे तो दूसरा गाल दे देने का, पहले बीजो ही मारिए। इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता, नहीं, इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता है कि कोई आप पर जुल्म करे तो आपको कोई बात नहीं, आप जुल्म करते रहो। नहीं,
घर से निकलते वक्त की दुआ में सिखाया गया, मैं किसी पर जुल्म भी न करूं और कोई मुझ पर जुल्म भी न करे, मैं किसी को ठोकर न मारूं, कोई मुझको ठोकर न मारे। पता चला कि अगर कोई आदमी शरीयत की खुल्लम खुल्ली खिलाफ वर्जी करता है, यहां तक आया कि अगर एक आदमी शरीयत के खिलाफ वर्जी करता हो उसको सलाम करना सवाब नहीं बल्कि गुनाह है। सलाम करना हर जगह सवाब की बात नहीं है, एक आदमी खुल्लम खुल्ला शरीयत के खिलाफ कर रहा है आप उसको सलाम कर रहे हो, सलाम तो एक एहसास है, सलाम तो एक दुआ है, सलाम की हकीकत समझो, सलाम इज वन काइंड ऑफ रिस्पेक्ट, सलाम एक किस्म का रिस्पेक्ट और एहसास है, सलाम एक किस्म की दुआ है और दुआ हर एक को नहीं दी जाती है और रिस्पेक्ट हर एक को नहीं दिया जाता है। यहां तक आया, हाँ हदीस में मन वक्त पर साहिब बिदअतिन फकद अहाना अला हदम इस्लाम, कि जिसने किसी गलत अकीदे वाले की इज्जत की उसने इस्लाम की बुनियादों को गिराने में मदद की, यह हदीस है, ये किसी बुजुर्ग की बात नहीं है। लिहाजा जो लोग शरीयत को नुकसान पहुंचाते हैं, शरीयत के उमूर को नुकसान पहुंचाते हैं, शाइर इस्लामिया को नुकसान पहुंचाते हैं, ऐसे लोगों का रिस्पेक्ट करना शरीयत में किसी भी तरीके से जायज नहीं है। शरीयत सुलह पुल की इजाजत किसी भी सूरत में नहीं देती कि राम भी खुश रहीम भी खुश, दूध में भी पैर और दही में भी पैर। यहां तो साफ दुआ बताई गई, اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا। कुछ लोगों का ज़हन ऐसा होता है कि वो बद्दा ना माटे हारो या बद्दा मारा माटे हारा, हक परस आदमी कभी भी ऐसी ज़हनियत लेकर नहीं चलता। इसीलिए मौलाना यूसुफ पिंडोरी रहमतुल्लाह ने लिखा 100% फेवर तो अल्लाह का भी मखलूक नहीं करती, क्या दिन की बात लिखी है, 100% फेवर अल्लाह का भी मखलूक नहीं करती। कैसे, आप में से जो लोग पढ़ते लिखते हैं मुताला करते हैं स्टडी करते हैं उनको मालूम है दुनिया में इस वक्त एथनिक्स बहुत बढ़ रहा है। क्या मतलब एथनिक्स का, इर्तिदाद, मतलब एक तो है मुसलमान में से निकलकर नऊज़ु बिल्लाह गैर मुस्लिम बन जाना, लेकिन एक ये है किसी भी धर्म को न मानना, ये बहुत बढ़ रहा है आजकल कॉलेजों के बच्चों में और आजाद किस्म के लोगों में बहुत बढ़ रहा है। वो कहते हैं हम कुछ मानते ही नहीं कि धर्म नाम की भी कोई चीज है, हम कुछ मानते ही नहीं कि वरना दूसरी कौमें भी मानती है, हम अल्लाह बोलते हैं, वो लोग प्रभु बोलते हैं, ईसाई लोग गॉड बोलते हैं, वो ईश्वर, ये तो ठीक है कम से कम इतना मानते हैं। लेकिन आजकल आजाद रहने के लिए एक ये भी चल रहा है, आप बाहर निकलो पढ़े लिखे लोगों से मिलो तो उनका दिमाग फिर जाता है, वो कहते हैं हम मानते ही नहीं कि खुदा नाम की भी दुनिया में कोई चीज है, ये तो एक्सीडेंटली दुनिया क्रिएट हो गई और बस एक धमाका हुआ और दुनिया बन, और वो अपने आप को डार्विन वाले जो लोग हैं वो अपने आप को बंदर की औलाद तस्लीम करवाते हैं, ये इंसान ये मुस्तकिल एक लंबी चौड़ी बात है। लेकिन हमारे रब ने कहा मैं तुम्हारा रब हूं, ये दुनिया पूरी की पूरी अल्लाह ने पैदा की है, ये अचानक कुरान कह रहा है ना अफहसिब तुम अन्नमा अरबना तुम आबसा, खैर बात दूसरी तरफ जा रही है, वक्त करीब है खत्म होने का, मैं तीसरी कसम कह रहा हूं, अगर ऐसी कसम खाई है कि जिसमें शरीयत के खिलाफ वर्जी करने वाले से आप बात न करने की कसम खा रहे हो वो कसम पूरी करो, कोई गुनाह नहीं होगा। फासिक फाजिर गंदा निकम्मा जिनाकार चोरी करने वाला और समाज को नुकसान पहुंचाने वाला और सुन्नतों की धज्जियां उड़ाने वाला, ऐसे आदमी के साथ अगर व्यवहार न रखने की कसम खा ली तो आपको वो कसम पूरी करनी चाहिए, गुनाह नहीं होगा बल्कि सवाब मिलेगा। लेकिन मामूली मामूली बातों में आजकल रिश्तेदारों में कसम खा ली जाती है कि अल्लाह की कसम तारा जनाजे पर आए हो तो बे बाप हो, ये अल्लाह की, अब जब वो आदमी मर गया तो जाना तो चाहता है जनाजे पर, लेकिन सहारा किसको बनाता है, कसम को। हदीस शरीफ में आया कि जिसने किसी नेकी का काम न करने की कसम खा ली और फिर उसकी समझ में आया कि नहीं ये मैंने गलत कसम खाई है तो वो अपनी कसम तोड़ दे, और बहुत आसान कफारा है ना भाइयों कसम तोड़ने का, 3 रोजे रखना या 10 गरीबों को खाना खिला देना या 10 गरीबों को कपड़े पहना देना, 3 में से जो आसान हो, यहाँ तखीर के लिए है तरतीब के लिए नहीं है, ये इन्हीं बात है
तीनों में से जो आसान हो कर लो लेकिन कसम तोड़ दो। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला की बेटी पर इल्जाम लगाया था, उनके कुछ रिश्तेदारों ने भी हजरत अबू बकर की बेटी और हम सबकी माँ सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला पर जीना की तोहमत लगाई थी। हजरत अबू बकर भी तो एक इंसान थे ना, उन्होंने कसम खा ली थी कि एक तो मैं उसको हर महीने राशन पानी देता हूँ और उसने मेरी बेटी पर जीना की तोहमत लगाई। हजरत अबू बकर ने कसम खाई कि आइंदा महीने से मैं उसके घर पर राशन नहीं पहुंचाऊंगा। कुरान करीम ने कहा अबू बकर तुम बहुत बड़े आदमी हो, ऐसी कसम कैसे खा रहे हो, बल्कि उसको जाने दो उसके रास्ते पर, कसम तोड़ दो और उसको राशन पानी पहुंचाना बंद कर दो, ये गलत बात है, बल्कि राशन पानी पहुंचाना शुरू कर दो। इसलिए हमने सोचा था कुछ और बात कहना, लेकिन अच्छा हुआ आमतौर पर समाज में ये कसमों के अहकाम आते नहीं। तो पहली कसम में न कफारा है न गुना है, दूसरी कसम में कफारा नहीं है लेकिन झूठ बोलने का गुना जरूर है, और तीसरी कसम जो कसम की है उसमें कफारा देना पड़ेगा, और अगर सही कसम खाई है तो उसको पूरी करो, जब पूरी करेंगे तो कफारा देने का कोई मसला ही आता नहीं है। अल्लाह ताला हम लोगों को अपनी ज़बानें सोच समझ कर इस्तेमाल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।